यानी इस संसार में अगर कोई चीज़ अस्थायी नहीं है तो यह है परिवर्तन यानी बदलाव। जब समय बदलता है तब परिस्थितियाँ अपने आप बदलती हैं। सुख दुख आते जाते रहते हैं। इसी शाश्वत सत्य को श्री कृष्ण ने गीता में अत्यंत सरल शब्दों में समझाया है। श्री कृष्ण कहते हैं, जो आज है वह कल नहीं रहेगा, जो आज नहीं है वह कल अवश्य आएगा। मुख्य भाव, मनुष्य अक्सर परिवर्तन से डरता है। जब सुख होता है तो वह चाहता है कि यह कभी ना बदले, और जब दुख आता है तो वह सोचता है यह मेरे साथ ही क्यों होता है। लेकिन श्री कृष्ण कहते हैं, सुख और दुख दोनों ही अस्थायी हैं। जो बदल रहा है वही प्रकृति का नियम है। जिस प्रकार दिन के बाद रात और रात के बाद दिन आता है, उसी प्रकार जीवन में उतार चढ़ाव आते जाते रहते हैं। श्री कृष्ण का गीता में संदेश, भागवत गीता में श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, हे अर्जुन, जो जन्मा है उसकी मृत्यु निश्चित है, और जो मरा है उसका जन्म भी निश्चित है। इसलिए परिवर्तन पर शोक मत कर। इसका अर्थ है परिवर्तन को स्वीकार करना ही बुद्धिमानी है। श्री कृष्ण उदाहरण में कहते हैं, आज जो व्यक्ति सफल है वह कभी संघर्ष में भी रहा होगा, और जो आज संघर्ष में है उसका समय भी बदलेगा। पेड़ के पत्ते गिरते हैं ताकि नए पत्ते आ सकें। जंगल में आग लगती है ताकि नई हरियाली जन्म ले सके। यही परिवर्तन का नियम है। मनुष्य की सबसे बड़ी भूल, हम बीते हुए समय को पकड़ कर रखते हैं। पुराना दुख, पुरानी गलती, पुरानी यादें। लेकिन श्री कृष्ण कहते हैं, जो चला गया उसे जाने दो, जो सामने है उसी में अपना धर्म निभाओ। कर्म और परिवर्तन, परिवर्तन से डरने के बजाय हमें अपने कर्म पर ध्यान देना चाहिए। श्री कृष्ण कहते हैं, कर्म करो, फल की चिंता मत करो। जब हम सही कर्म करते हैं तो परिवर्तन भी हमारे पक्ष में आने लगता है। आध्यात्मिक संदेश, यदि जीवन में कठिन समय चल रहा है तो याद रखो यह भी बदल जाएगा, और यदि सुख का समय है तो अहंकार मत करो, यह भी अस्थायी नहीं है। जो व्यक्ति परिवर्तन को समझ लेता है वही सच्चे अर्थों में शांत और स्थिर हो जाता है। तो आज ही श्री कृष्ण के इस अमर वचन को अपने मन में उतार लो। परिवर्तन से भागो मत, परिवर्तन को अपनाओ, क्योंकि परिवर्तन ही संसार का नियम है। अगर आपको यह संदेश अच्छा लगा हो तो इसे दूसरों के साथ साझा करें, और ऐसे ही आध्यात्मिक विचारों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री कृष्ण।